तो हेलो गाइस, तो हम लोग जो चैलेंज करने वाले हैं जिसमें ट्रक और पुलिस कार है। ट्रक को हम लोग जल्दी से मंगवा लेते हैं। तो चलिए यहाँ पे आ चुके हैं ट्रक हमारी। तो चलिए इससे हम लोग देखते हैं इसका क्या रिएक्शन होता है। तो बस आप लोग जैसे कि देख सकते हैं कि ट्रक हमारी जो है नीचे गिर चुकी है। तो चलिए हम लोग पुलिस कार की देखते हैं वो कैसा परफॉर्मेंस करती है। तो 101 हम लोग डायल कर देते हैं। चलिए हम लोग यहाँ पे आ चुकी है पुलिस कार। तो चलिए देखते हैं ये भी ओ भाई सेट ये क्या ये तो